नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube चैनल इंडिया ऑनलाइन सीखो में स्वागत है। और आज हम आपको जो है एक रिव्यू दिखाएंगे फोन का। तो दोस्तों ये जो रिव्यू फोन का है काफी अच्छा, मैंने फोन अमेजॉन से मंगाया है, लगभग 20 से 22 हजार की शॉपिंग की है, वो आज आपको मैं दिखाऊंगा। एक बेहतरीन फोन मैंने मंगाया है, 6 GB रैम और 128 GB रोम का फोन मैंने मंगाया है, जो कि दोस्तों ये है। देखिए इस फोन का आज हम आपको रिव्यू देंगे। और हमने एक Mi Band 3 मंगाया है, इसका पूरा आज आपको रिव्यू देंगे। और इस रिव्यू में आप देखेंगे कि इसके क्या चीज प्रो एंड कॉन्स है, मैं आपको इसके बारे में पूरा बताऊंगा। तो इसको देखने के लिए चलिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए और आगे आपको ये सारी चीजें मैं दिखाता हूं। तो देखिए दोस्तों, आप इसका रिव्यू देखने चल रहे हैं। ये देखिए, सबसे पहले तो हमने ये फोन मंगाया है, उसके बाद में आपको दिखा दूं कि मैंने ये बैंड मंगाया है। ये देखिए, आप लोग ध्यान से देखिए, ये बैंड मैंने मंगाया है रेडमी नोट 3, मतलब ये Mi Band 3 है। Mi Band 3 हमने मंगाया है और ये पड़ा है हमको 2000 रुपए का। दोस्तों ये तो खुल भी नहीं रहा है, ये ऐसे खुलेगा। ये देखिए बैंड है और ये फोन मंगाए हैं। फोन काफी अच्छा है, काफी क्या क्या कंटेंट मिले हैं। ये लगभग 17,000 का फोन है दोस्तों, और काफी अच्छा फोन है और काफी ग्लॉसी लुक देता है अपने आप में। तो ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो हमको एक कवर मिला है और उसके बाद में एक बेहतरीन फोन मिला है। ये है फोन इसका, ये देखिए दोस्तों, प्यारा फोन है कितना, और ये पीछे से ऐसा दिखता है। ठीक है दोस्तों, तो आपको मैं और क्लियर दिखाना चाहूंगा। ये है पूरा फोन, देखिए दोस्तों ऐसे दिखता है। और ये आगे से है इसका फेस, और ये 6.5 इंच का डिस्प्ले है और इसकी 6 GB की रैम है। और सारी चीजें यहाँ पे लिखी हुई है, आपको इसके कवर में भी मिल जाएगा। यहाँ पे आपको इसका कवर कहाँ पे गया, तो इसके अंदर में ही आपको हम दिखाएंगे सारी चीजें। और इसमें 2 सिम टूल्स है, और देखते हैं क्या है। ये देखिए ये दोस्तों, ये इसका चार्जर है, जो कि आता है, काफी हाई पावर का चार्जर है दोस्तों ये। और ये साथ में हमको मिली है एक केबल मिली है, ये देखिए ये केबल मिली है साथ में। और ये साथ में हमको एक इसका केस कवर मिला है। तो जो सबसे असली चीज है वो है दोस्तों फोन। ये देखिए कितना प्यारा और कितना फेबुलस लुक है इसका, तो आप लोग देख रहे हैं। और मैं इस कवर को उतारता हूँ, ये मैंने कवर निकाला, और ये पीछे से देखिए कितना शाइनदार फोन है, शाइनिंग वाला। तो ये दोस्तों पड़ा है मेरे को, और इसको हम ऑन करके देखते हैं, और इसमें हम आपको और दिखाते हैं कि क्या क्या चीजें हैं। ये देखिए हमने ऑन किया है, तो जस्ट वेट करिए दोस्तों। साथ में ये टूल है दोस्तों, टूल के साथ में इस पिन को हम निकाल के देखते हैं इसमें सिम ट्रे में क्या क्या है। एक इसमें दोस्तों सबसे पहला तो ये देखिए, ये हमने ट्रे निकाला, इसमें डबल सिम लग जाएगा दोस्तों, नैनो सिम प्लस एक मेमोरी कार्ड भी लग जाएगा। ये देखिए एक सिम, 2 नैनो सिम लगेगा और एक मेमोरी कार्ड। यहाँ पे इसको इंसर्ट कर देते हैं अभी प्रेजेंट टाइम के लिए, देन आपको आगे मैं इसमें दिखाऊंगा। तो हम आते हैं असली फोन पे आते हैं। फोन देखिए कितना डेस्निक है, और ये हमने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया, और उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया, एक्सेप्ट कर लिया, उसके बाद स्किप कर दिया। अभी इसमें पैटर्न लॉकर भी है, और हमने इसको स्किप कर दिया, कंटिन्यू कर दिया, और ये सारी चीजें हैं दोस्तों। तो ये काफी अच्छा फोन है और काफी प्रीमियम लुक देता है दोस्तों अपने आप में। इसका जो है ये पीछे का कैमरा 16 मेगापिक्सल का है विद सेल्फी, और फ्रंट भी 16 मेगापिक्सल का है, और 6 GB रैम है, और 128 GB इसकी रोम है दोस्तों, 128 GB इसकी स्टोरेज क्षमता है। तो और ये साथ में ये केस कवर भी बहुत प्यारा डायनामिक कवर मिला है, और इसको हम इसमें ऐसे रख सकते हैं। तो ये चीजें आपको दिखानी थी, और नेक्स्ट टाइम आपको मैं अपना जो है आपको इस कैमरे के बारे में रिव्यू दूंगा फ्यूचर में। ये फ्यूचर में ये कैमरा मैंने काफी अच्छा मंगाया है। ये सोनी का 22,000 का कैमरा है दोस्तों। इसका मॉडल नंबर भी आपको दिखा देता हूँ मैं। इसका मॉडल नंबर है दोस्तों DSC WX500 WW, इतना मॉडल नंबर है। तो ये सारी चीजें आज मैंने मंगाई है, और मैंने आपको कहा एक रिव्यू दे देता हूँ छोटा सा।
तो इस वीडियो को देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड प्लीज सब्सक्राइब चैनल। जय हिंद।